Assalamualaikum. My name is Taimur Abid and my partner's name is Muhammad Tayyib Khan. Today our presentation topic is Charles Babbage's first difference engine. First of all, let's see who was Charles Babbage. Charles Babbage was a British guy born in 1791. He was a mathematician and an inventor. His passion for maths and mechanical engineering laid the foundation for his future contributions to computing. Charles Babbage's most iconic invention was the first difference engine, which he proposed the idea in 1820s. Some sites say 1822, but it's not confirmed. So let's say 1820s. So he proposed the idea in 1820s. It was an engine which was designed to solve polynomial equations by using a principle of mathematics called finite differences. उसने ये आइडिया इस वजह से प्रपोज किया था कि बिकॉज at that time there were no aeroplanes or most of the traveling was done by sea और बाय शिप ट्रैवल करने के लिए उनको पाथ फाइंड करने पड़ते थे जिसके लिए उनको पोलिनोमियल इक्वेशंस एंड डिफरेंसेस और लार्ज कैलकुलेशंस की ज़रूरत पड़ती थी जिसके लिए डिफरेंसेस को उस टाइम पे कोई ऐसी डिवाइस एग्जिस्ट नहीं करती थी जिससे वो करेक्टली सेम डिफरेंसेस सेम आंसर हर दफ़ा गेट कर सके। तो कई दफ़ा एरर्स हो जाते थे तो काफ़ी मुश्किल होती थी उनको वापस पाथ फाइंड करेक्ट पाथ पे आने के लिए। तो चार्ल्स बेबेज ने सोचा कि क्यों ना कोई ऐसी मशीन बनाई जाए जिससे कि पोलिनोमियल इक्वेशंस सॉल्व कर सके इजीली और सेम आंसर गेट कर सके हर दफ़ा और कोई एरर का चांस ना बचे। तो उन्होंने फर्स्ट डिफरेंस इंजन का आइडिया प्रपोज किया था। इसकी वर्किंग देखते किस तरह से थी। फर्स्ट डिफरेंस इंजन जो था फुली मैकेनिकल डिवाइस थी जिसके अंदर कोई इलेक्ट्रिकल पार्ट या कोई इलेक्ट्रिसिटी यूज़ नहीं हो रही थी। ये कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन करने के लिए बनाया गया था। इसके अंदर कॉलम्स से गियर्स के डिफरेंट कॉलम जैसे इसके अंदर शो हो रहा है आपको। इसके अंदर गियर थे, हर गियर के ऊपर तीर थे जिसके ऊपर डिजिट्स लिखे होते थे नाम के। तो सबसे पहले हम इसके अंदर इनिशियल वैल्यू एक डालते थे, उसके बाद हम स्पिन करते थे इंजन को जिसकी बेस के ऊपर ये स्पिन होके जितने जो फाइनल डिजिट्स थे वो एंड पे ये शो करवा देता था। कि डीपली वर्किंग अगर आप देखें तो जिस टाइम पे चार्ल्स बेबेज ने इंजन का आइडिया प्रपोज किया था उस टाइम पे कोई ऐसी टेक्नोलॉजी या कोई ऐसे टूल्स नहीं होते थे जिससे कि इतने बारीकी इतने क्रिटिकल किस्म के गियर्स कोई भी बना सके। तो उस टाइम पे इन्होंने जो उस टाइम के बेस्ट इंजीनियर्स या मैकेनिकल इंजीनियर्स थे उनको गैदर किया और अपने आइडियाज़ उनको दिखाए, उनको उनके साथ कंट्रीब्यूट करके उन्होंने मशीन का एक मॉडल तैयार करने की कोशिश की थी। ये फॉर एग्जांपल है कि सिंपल उसके गियर की इमेज दी गई है। उन्होंने सबसे पहले गियर्स को कार्डबोर्ड से खुद कटिंग करके एक स्मॉल मॉडल तैयार करके ट्राई किया था कि इफ द आइडिया इज वर्किंग और नॉट। ब्रास से इसके मोस्ट हंड्रेड्स ऑफ पार्ट्स थे फर्स्ट डिफरेंस इंजन के अंदर जो कि ब्रास से बने होते थे और कॉलम्स के अंदर अटैच थे एक दूसरे के साथ। अगर हम इसकी वर्किंग इस मॉडर्न एरा में देखना चाहें कि किस तरह से हो रही थी तो सबसे पहले एक इनपुट देते थे, इनपुट वैल्यू और पॉलिनोमियल के कोफिशिएंट्स लेते थे हम जो कि एक टेबल के अंदर या फॉर एग्जांपल उसके जो कॉलम्स है उसके अंदर स्टोर होती थी फर्स्ट के अंदर। उसके बाद यहाँ पे हमने एक नेस्टेड लूप से किया है, उसके जो डिफरेंसेस थे उसको बाकी के रोज के अंदर फिल करने के लिए किस तरह से होती थी तो हमने नेस्टेड लूप को यूज़ किया यहाँ पे। उसके बाद रिजल्ट्स कैलकुलेट करने के लिए जो उनके डिफरेंसेस थे आपस में वो कैलकुलेट होके एंड पे रिजल्ट प्रिंट हो रहा है। इसकी वर्किंग भी कुछ इसी तरह से हो रही थी कि सबसे पहले हम इधर से ये एक मॉडल है सिर्फ, ये नॉट द ओरिजिनल डिवाइस, ये वर्किंग डिवाइस नहीं थी। इसके अंदर एक साइड से इनपुट पुट किया जाता था और इसको रोटेट करने पे एंड पे आंसर प्रिंट होता था। तो इसका अगर हम एल्गोरिथम देखें तो सबसे पहले एक फंक्शन बनाया हमने जिसके अंदर कोफिशिएंट्स और इनपुट वैल्यू ली और एक एन डिक्लेयर किया लेंथ जिसकी कोफिशिएंट्स की लेंथ आई थी। उसके बाद हमने एक लूप बनाया जिससे हम सारी वैल्यूज टेबल के अंदर पुट कर रहे कोफिशिएंट्स को बेसिकली फर्स्ट रो के अंदर। उसके बाद एक हमने नेस्टेड लूप यूज़ किया जिससे हम फाइनाइट डिफरेंसेस को कैलकुलेट करके टेबल के अंदर फिल करते जाएंगे वन बाय वन उसके नीचे। उसके बाद हमने एक और ये हमने लास्ट पे कैलकुलेशन रिजल्ट कैलकुलेट करने के लिए एक और लूप बनाया है जिसके अंदर हम जो भी रिजल्ट है उसको कैलकुलेट करके प्रिंट करेंगे। अगर हम इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखें तो सबसे पहले जो हमने डिक्लेयर किया इसको वन टाइम चलेगा, ये लूप नंबर ऑफ वन टाइम्स चलेगा, कोई जितने कोफिशिएंट्स हो गए उतने टाइम टेबल में पुट करने पड़ेंगे तो
ये वर्क करेगा हमारा n टाइम्स। उसके बाद नेस्टेड लूप, जो हमारा फर्स्ट लूप है नेस्टेड लूप का, ये n-1 टाइम्स चलेगा। सेकंड लूप जो है ये भी ये आइट्रेशन में चलेगा, तो फर्स्ट टाइम जब भी चलेगा n-1, उसके बाद क्योंकि हमने ये कंडीशन डाली तो सेकंड टाइम n-2 एंड सो ऑन, लेकिन जब भी लास्ट टाइम चलेगा तो ये सिर्फ 1 टाइम चलेगा। तो अगर हम इसका कैलकुलेट करना चाहें रफली तो ये चलेगा n स्क्वायर टाइम, क्योंकि ये उसके साथ साथ ग्रेजुअली इंक्रीज कर रहा है n के साथ। और हमारा जो लास्ट लूप है ये भी n टाइम्स चलेगा, क्योंकि जितने नंबर कोफिशिएंट्स है उतने हमें रिजल्ट्स निकालने पड़ेंगे। तो अगर उसकी टोटल की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकालें, क्योंकि कोड का मेन पार्ट जो था हमारा ये ऊपर वाला हिस्सा था जिसके अंदर हम टेबल के अंदर पुट कर रहे थे, तो उसकी जो हमारी कॉम्प्लेक्सिटी आई है लार्जेस्ट, वो है n स्क्वायर, क्योंकि ये उसके साथ क्वाड्रेटिकली इंक्रीज कर रहा है साइज ऑफ इनपुट के साथ, साइज ऑफ इनपुट n के साथ। अगर हम इसका बेस्ट केस, वर्स्ट केस और एवरेज केस निकालना चाहें तो बेस्ट केस इसका ये होगा कि हमने जो इनपुट साइज दिया है वो एक स्मॉल और इजी है, और नंबर ऑफ n टाइम्स ही चलेगा, और n टाइम में ही आंसर ही उसका प्रिंट कर देगा। सो O ऑफ n इसकी बेस्ट है। वर्स्ट केस इसका है, जिस तरह से अभी ऊपर एग्जांपल हमने देखी थी उस तरह से इसका वर्स्ट केस है कि क्वाड्रेटिकली साइज ऑफ n के साथ इंक्रीज करता जाएगा हमारा एल्गोरिथम, बार बार आइट्रेशंस करता जाएगा, तो n स्क्वायर इसकी वर्स्ट केस हो जाएगी। एवरेज केस में भी इसका कोई डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि इसके सिर्फ दो ही हो सकते हैं, या तो n स्क्वायर टाइम्स चलना पड़ेगा उसको पूरे को, या फिर डायरेक्टली ओ एन पे आ जाएगा। तो इसका एवरेज और वर्स्ट केस सेम ही है। इस मशीन से क्या इम्पैक्ट हुआ था मॉडर्न साइंस के ऊपर देखते हैं। फर्स्ट डिफरेंस इंजन enable scientists to conduct complex calculations more efficiently and leading to significant advancement in fields such as physics, astronomy and engineering। इस आइडिया से उस टाइम के साइंटिस्ट जो थे उनके अंदर काफ़ी एक उनके विजन एक बन गया था कि इस तरह की कैलकुलेशन भी मशीन से, या हम मशीन जैसी बना सकते हैं जो हमारे लिए कैलकुलेशंस कर सकती हैं, जिसकी वजह से हमें आज ये मॉडर्न कंप्यूटर ये सब देखना पड़ रहा है। इसकी वजह से एक और उनके पास आइडिया आया था एनालिटिकल इंजन का, क्योंकि फर्स्ट डिफरेंस इंजन में कोई प्रोग्रामेबिलिटी या वो सिर्फ डिफरेंस निकाल सकता है, तो उनका ऐसी मशीन बनाई जाए जो कि कैलकुलेटर, फॉर एग्जांपल कैलकुलेटर बनाया जाए जो कि सारी कैलकुलेशन मैथमेटिकल कर सके, कॉम्प्लेक्स। तो इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दोबारा बनाया था 1830s के अंदर एनालिटिकल इंजन का, जो कि एक विजन था कि कैसा मैकेनिकल इंजन होगा जो कि सारी कैलकुलेशन कर सकेगा, जिसको हम प्रोग्राम भी कर सकते हैं और उसके अंदर मेमोरी भी स्टोर कर सकते हैं। इसका इन्होंने एक मॉडल भी प्रिपेयर किया था अपने लाइफ स्पैन में। सैडली ये भी कंप्लीट नहीं हो पाया था फर्स्ट डिफरेंस इंजन की तरह, क्योंकि उस टाइम पे रिसोर्सेज इनके पास इतनी अवेलेबल नहीं थी। तो इन्होंने एक मॉडल बनाया था जिसकी प्रोग्रामिंग एडा लवलेस ने की थी। एडा लवलेस कौन थी? ये चार्ल्स बेबेज की कोलैबोरेटर थी, जिनको हम एज ए फर्स्ट कंप्यूटर प्रोग्रामर के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि सबसे पहले प्रोग्रामिंग जो एनालिटिकल इंजन पे हुई थी वो एडा लवलेस ने की थी। मॉडर्न कंप्यूटिंग एरा के ऊपर चार्ल्स बेबेज का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, बिकॉज इन्होंने सबसे पहला कंप्यूटर बनाया था जो कि प्रोग्राम कर सकते थे, जिसको देखते हुए डिफरेंट आइडियाज़ या उसके अंदर मॉडर्नाइजेशन या उसके अंदर हम कह सकते हैं कि अपग्रेड्स होती रही, और एक फाइनल फॉर्म जो कि आज हमारे सामने एक स्मॉल पर्सनल कंप्यूटर की है वो हमारे सामने आ सकी। डेटा प्रोसेसिंग डेटा प्रोसेसिंग को भी रेवोल्यूनाइज जो किया था, या उसके बेसिक्स जो थी वो चार्ल्स बेबेज ने रखी थी, क्योंकि इन्होंने जो है डेटा प्रोसेसिंग और ऑटोमेशन की इंडस्ट्री में किया था। पंच कार्ड्स को स्टार्ट करके, पंच कार्ड को अंदर डेटा स्टोर करने का इन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया था कि हम प्रिंट इसके फॉर्म में करके उसको डेटा को प्रोसेस भी करवा सकते हैं एक मशीन से, ये सेव भी करवा सकते हैं डेटा को। In conclusion, Charles Babbage's first difference engine laid the groundwork for the modern era of computing, leaving an incredible mark on the world of technology. His vision's contributions continue to shape the future of innovations and progress. Thank you so much.